हमारे एजुकेशनल चैनल बी फोकस्ड बी अलर्ट में मैं अली आपका स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में हम इस बात पर रोशनी डालने की कोशिश करेंगे कि अल्बर्ट आइंस्टाइन रुपये पैसे यानी दौलत के बारे में कैसी सोच रखते थे। अल्बर्ट आइंस्टाइन धन के लालची नहीं थे। इस बारे में उनकी बहुत सारी बातें प्रसिद्ध हैं। उन्हें लेख लिखने, दर्शन देने, विज्ञापनों में बताई गई वस्तुओं पर सम्मति देने, व्याख्यान देने और हस्ताक्षर देने के लिए बहुत सारे आमंत्रण प्राप्त होते रहते थे। परंतु इन कार्यों में धन प्राप्त करना वे रिश्वत के बराबर समझते थे। घमंड और लालच तो उन्हें छू भी नहीं पाया था। एक बार एक विज्ञान संबंधी पत्रिका के संपादक ने इन्हें एक लेख पर 1000 मार्क्स दिए। इन्होंने 400 मार्क्स तुरंत लौटा दिए और कहा, इसका उचित पारिश्रमिक केवल 600 मार्क्स हैं। अमेरिका के एक संपादक ने इन्हें एक पत्र में लिखा कि अगर वे एक विशेष विषय पर लेख लिखकर उन्हें भेज दें, वह उन्हें एक बहुत बड़ी धनराशि देगा। इस पत्र को पाकर इन्हें बड़ा दुख हुआ और उन्होंने अपनी पत्नी से कहा कि इस प्रकार का लालच देकर तो अभिनेत्रियों को आकर्षित किया जाता है। क्या यह मूर्ख मुझे उन्हीं के समान समझता है? जब वे बेल्जियम छोड़कर अमेरिका के न्यू जर्सी राज्य के प्रिंसटन नगर में उच्च शिक्षा के लिए स्थापित की गई संस्था इंस्टीट्यूट फॉर एडवांस्ड स्टडीज़ में प्राध्यापक पद पर कार्य करने गए, तो उन्होंने वहाँ संस्था के अधिकारियों से बहुत कम वेतन मांगा। उन्हें इतने महान वैज्ञानिक को इतना कम वेतन देने में बहुत लज्जा का अनुभव हुआ। इसलिए उन्होंने अपनी संस्था के स्तर का ख्याल करते हुए इनके द्वारा मांगे गए वेतन की अपेक्षा इन्हें 4 गुना वेतन यानी 5000 स्टर्लिंग प्रति मास देने का फैसला किया। रॉकफेलर फाउंडेशन ने एक बार इन्हें $1500 का एक चेक भेजा। उस चेक के पिछले भाग पर ये कई दिनों तक कुछ न कुछ लिखते रहे और आखिर में उसे बेकार समझकर फाड़ दिया। एक बार किसी अन्य संस्था ने इन्हें एक बहुत बड़ी रकम को चेक के रूप में इन्हें भेजा। उन्होंने इसे एक पृष्ठ चिन्ह के रूप में कई दिनों तक प्रयोग किया और एक दिन उस पुस्तक के साथ वह चेक भी कहीं खो गया। इसके अलावा अल्बर्ट आइंस्टाइन ऑटोग्राफ वगैरह से प्राप्त बड़ी बड़ी धनराशियों को चैरिटी के कामों में खर्च कर दिया करते थे। तो ये था अल्बर्ट आइंस्टाइन का संबंध धन के साथ। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए अलविदा।